नमस्कार दोस्तों, अगर आपके पास क्रोमा का इन्वर्टर एसी और इसके अंदर अगर E4 एरर आ रहा है, E4 एरर, तो E4 एरर है इंडोर एम्बिएंट टेम्परेचर सेंसर फॉल्ट। मतलब इंडोर यूनिट के अंदर जो रूम टेम्परेचर सेंस करने के लिए जो एम्बिएंट टेम्परेचर सेंस करने के लिए जो सेंसर लगाया हुआ होता है, वो सेंसर अगर ख़राब हो गया, वो सेंसर शॉर्ट हो गया, वो ओपन हो गया, या उसकी वायर चूहे ने वगैरह कुतर दी, या उसको मदरबोर्ड से वोल्टेज नहीं आ रहा है, तब जाके E4 एरर आता है। तो उस कंडीशन में आपको मदरबोर्ड से वोल्टेज आ रहा है क्या, वो भी चेक करने का है, या सेंसर का रजिस्टेंस चेक करने का है। नहीं तो 10 किलो ओम का सेंसर उसकी जगह पे डाल दो।